हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। सभी कैसे हैं? आई होप सबके अच्छे हैं और मैं भी एकदम से बिंदास हूँ। और आज हम फिर से एक चैलेंजिंग वीडियो लेके आए हैं। और पिछला पिछला जो वीडियो मैंने चैलेंजिंग वीडियो बनाया था उस पे आप लोगों का बहुत सारा कमेंट आया था और आप लोगों ने बहुत सारा प्यार भी दिया था। तो इसलिए हमने सोचा कि चलो और एक चैलेंजिंग वीडियो बना देते हैं। आप लोगों के लिए रिक्वेस्ट भी आया है और मुझे बोला गया है कि फाइव फाइव स्ट्रीजिंग क्यों नहीं हुआ है। तो पता नहीं था मुझे क्यों कितना होगा जब स्टार्ट किया मैंने। तो आज हम कोशिश करेंगे 5 6 7 तक मतलब 10 तक करने का कोशिश करेंगे, पर पता नहीं कितना होगा मुझसे। तो चलिए ज़्यादा बकबक ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और आज हम स्ट्रीजिंग करेंगे। ये देखिए, ये जो है ये क्या है, ये है ईयर क्लीन करने का जो स्टिक है वो मैंने लिया है। तो पिछले वीडियो पे मैंने पेपर से किया था और आज हम इससे करेंगे, ठीक है? तो चलिए। एक बार, दो, जी, एक, दो, तीन, चार, एक, दो, तीन, चार, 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 चार। पाँच, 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 पाँच हो गया। पे हम खत्म करते हैं। और इस तरह का वीडियो अगर आप लोग देखना चाहते हो तो फटाक से मेरे कमेंट बॉक्स पे बहुत सारा कमेंट करो और वीडियो पे लाइक शेयर प्लीज करते रहो। तो चलो बाय, मिलता है फिर कल किसी न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय।